शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, हिंदी दिवस के इस शुभ अवसर पर आज फिर मैं आपके लिए लाई हूँ एक प्यारी सी कविता, और इस कविता का शीर्षक है हिंदी से सीखो करना प्यार। कविता सुनकर कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये कविता कैसी लगी। आज हिंदी दिवस पर मुझे फिर विचार आया मातृभाषा से मिलाऊं, भले ही उन्होंने नहीं बुलाया। व्यथा तो उनको मुझसे बहुत सी होंगी, व्यथा तो उनको मुझसे बहुत सी होंगी। डरते डरते मैंने हिंदी का दरवाज़ा खटखटाया। मिला तो हिंदी ने प्यार से मुझे बिठाया, मिला तो हिंदी ने प्यार से मुझे बिठाया। दर्द अपना कुछ इस तरह सुनाया, बोली वैसे तो तू साल में एक बार आता है, कुछ करता भी है या दिखावे का हिंदी दिवस मनाता है। बोली वैसे तो तू साल में एक बार आता है, कुछ करता भी है या दिखावे का हिंदी दिवस मनाता है। मैंने कहा हिंदी दिवस तो हम सम्मान से मनाते हैं, ऐसा दिन होता है सब आपके गुणगान गाते हैं। मैंने कहा हिंदी दिवस तो हम सम्मान से मनाते हैं, ऐसा दिन होता है सब आपके गुणगान गाते हैं। हिंदी एक बनावटी हंसी के साथ मेरी ओर मुस्कुराई, हिंदी एक बनावटी हंसी के साथ मेरी ओर मुस्कुराई। बयां करते हुए अपने दर्द को पूरी दास्तां सुनाई, कहा क्या पूरे वर्ष में तुम्हें एक ही दिन मेरे लिए मिलता है, कहा क्या पूरे वर्ष में तुम्हें एक ही दिन मेरे लिए मिलता है, बाकी दिनों में तो अंग्रेजी के अलावा तुम्हें कुछ नहीं दिखता है। अब तो अपने ही देश में एक दिन की मेहमान हो गई हूँ, धीरे धीरे अपने बच्चों में अल्प ज्ञान हो गई हूँ। अब तो अपने ही देश में एक दिन की मेहमान हो गई हूँ, धीरे धीरे अपने बच्चों में अल्प ज्ञान हो गई हूँ। तभी सोच लिया मैंने राजभाषा को सम्मान दिलाऊंगा, हिंदी की इस व्यथा को आप तक पहुंचाऊंगा, हिंदी की इस व्यथा को आप तक पहुंचाऊंगा। यही विनती मैं आपसे भी करता हूं, हिंदी के जख्मों में मरहम मैं भरता हूं। यही विनती मैं आपसे भी करता हूं, हिंदी के जख्मों में मैं मरहम भरता हूं। हिंदी है मेरे वतन की शान बता रहा हूँ, हिंदी है मेरे वतन की शान बता रहा हूँ। हिंदी है सर्वोपरि पुनः समझा रहा हूँ, हिंदी है सर्वोपरि पुनः समझा रहा हूँ। आज शाही से लिख दो तुम अपनी पहचान, आज शाही से लिख दो तुम अपनी पहचान। हिंदी हो तुम हिंदी से सीखो करना प्यार, हिंदी हो तुम हिंदी से सीखो करना प्यार। जय हिंदी जय भारत।